ट्रॉपिकल समुद्र में पाई जाने वाली इस प्यारी मछली को जब हवा में उड़ते देखते हैं तो इससे पानी के नीचे की तस्वीर साफ हो जाती है कि समुद्र कितना भयानक है। और यहाँ छोटी मछली बड़े मछली का शिकार बन जाते हैं, लेकिन इसी भयानक समुद्र में जीव शरीर का स्पेशल विकास होता है। आप इस नन्ही सी मछली को देख सकते हैं, इसे फ्लाइंग फिश कहते हैं। जब बड़ी मछली इनका पीछा करते हैं तो यह तेजी से तैरते हुए पानी के ऊपर आता है और हवा में उड़ने लगता है। असल में यह मछली उड़ता नहीं है, बल्कि अपने बड़े फिन को फैलाकर हवा में ग्लाइड करते हैं। फिन का पंख के जैसे विकास इस मछली को प्रेडेटर से बचने में मदद करता है।